अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है ज़हीर अब्बास और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल मदनी ऑटोज़ एंड टेक्निकल। दोस्तों ये मेरे पास एक रॉकर प्लेट पड़ी है जो कि एक पुरानी रॉकर प्लेट है। इसको रॉकर प्लेट भी बोलते हैं और टैपर प्लेट भी बोलते हैं। तो आज की वीडियो में हम एक तजर्बा करने लगे हैं। ये जब मैंने बाइक के अंदर लगाई तो इसके अंदर से काफ़ी आवाज़ आ रही थी, तो मैंने सोचा चलो इसको भी आज रिपेयर करके देखते हैं कि ये अंदर से इसका क्या निज़ाम होता है, क्या सिस्टम होता है। तो आज मैं इसको मुकम्मल तौर पे खोलूँगा। खोलने के बाद इसको चेक करते हैं कि इसके अंदर क्या फ़ॉल्ट आ रहा है, इसके अंदर क्या वजह है कि ये जब हम बाइक के साथ लगाते हैं तो ये आवाज़ करती है। तो इसके खोलने के लिए यहाँ इसके अंदर एक पिन लगी होती है, ये आपको पिन नज़र आ रही होगी। ये एक इस जगह पे है और इस जगह पे है। तो इस पिन को अगर यहाँ पे देखें तो इसका नट इस जगह पे लगा होता है और नट के साथ यहाँ पे आप देखें तो ये वेल्डिंग हुई है। सबसे पहले हम इस वेल्डिंग को यहाँ से काटेंगे। काटने के बाद हम इस पिन को बाहर निकालेंगे और पिन को बाहर निकालने के बाद हम देखेंगे कि ये अंदर से किस हद तक डैमेज हो चुकी है, क्या ये हमारे इस्तेमाल के काबिल है कि नहीं है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी न्यू आने वाली वीडियो का आपको जल्द से जल्द नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें। तो चलें दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले मैं इसको यहाँ से कटाई करूँगा। कटाई करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि इसका क्या करना है। अब आप देखें तो यहाँ पे जो वेल्डिंग थी वो वेल्डिंग हमने काट दी है। वेल्डिंग काटने के बाद इसके ऊपर ये जो दो नट लगे होते हैं, इन दोनों नट को हम खोल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो वेल्डिंग थी वो वेल्डिंग हमने काट दी है। काटने के बाद ये जो नट लगे होते हैं दोनों तरफ, ये दोनों नट हम खोल लेंगे। इसको एक चाबी हम इस साइड पे लगाएंगे जबकि दूसरी चाबी जो है वो हम इस साइड पे लगाएंगे। यहाँ पे ये कट बना होता है, इस कट के अंदर चाबी लगाएंगे और दूसरी चाबी यहाँ पे लगा के इसको घुमाएंगे तो ये आसानी के साथ खुल जाएगा। देखें कितने आसानी के साथ हमने इसको खोल लिया। इसी तरह हम दूसरे को भी खोल लेते हैं। इसको खोलने के बाद यहाँ पे हम हल्की सी चोट लगाएंगे और इस पिन को इस जगह से रिमूव कर देंगे। तो अब आप देखें कि ये दोनों पिनें बहुत आसानी के साथ यहाँ से रिमूव हो चुकी हैं। इसी तरह ये दूसरी पिन भी रिमूव हो चुकी है। तो अब आप देखें कि रॉकर प्लेट की सब पीस हमने अलग अलग कर दी हैं। अब देखना यह है कि इसके अंदर फॉल्ट क्या आ रहा है। सबसे पहले हम इस पिन को चेक करते हैं। पिन के ऊपर ऑयल लगा हुआ है, इस ऑयल को हम थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे। पिन को साफ़ करने के बाद आप देखें तो यहाँ पे ये सारी कट चुकी है। यहाँ इसके ऊपर सारी लाइनें लगी हुई हैं। ये मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। थोड़ा सा इश्यू आ रहा है कैमरे का, मैं कोशिश करता हूँ कि आपको क्लियर दिखा सकूँ। कुछ ज़्यादा क्लियर तो नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ पे अगर आप इस जगह पे देखें तो यहाँ पे ये सारे कट पड़ चुके हैं, लाइनें पड़ चुकी हैं। ये सारी जगह कटी हुई है, इस जगह से कुछ ज़्यादा कटी हुई है। यहाँ पे आप देखें ये सारी कटी हुई है। तो जब ये रॉकर इस पिन के अंदर वर्क करते हैं तो वर्क करने की वजह से ये ज़्यादा आवाज़ पैदा करते हैं। अगर हम इसको इसके अंदर लगा के देखें, यहाँ पे हम इसको चेक कर रहे हैं, क्लियर नहीं जा रही क्योंकि इसके अंदर यहाँ सारे कट बने हुए हैं। अब हम दूसरी पिन को देखते हैं, दूसरी पिन की क्या सिचुएशन है। दूसरी पिन को आप देखें तो ये भी इस जगह से ये सारी कट चुकी है। इसकी ये जगह तकरीबन ठीक है और इस जगह से ये सारी कट चुकी है। ये आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे आप देखें तो ये सारी कटी हुई है। इसी तरह हम रॉकर को भी देख लेते हैं। तो यहाँ आप अंदर से देखें तो ये रॉकर भी अंदर से कट चुके हैं। इसी तरह दूसरी साइड से आप देखें तो यहाँ जिस तरह पिन के अंदर लाइनें पड़ी हैं, इस रॉकर के अंदर भी सेम वैसी ही लाइनें पड़ी हुई थी। इन लाइनों की वजह से ये आवाज़ करता है। इसी तरह दूसरे को हम देखते हैं तो दोस्तों यहाँ पे अगर इस जगह पे आप देखें तो दूसरे की भी सेम वही कंडीशन है जो कि पहले की कंडीशन थी। इस जगह से भी ये सारे कट चुके हैं। तो रिज़ल्ट इसका ये निकला है कि इसकी ये दोनों पिनें और ये दोनों रॉकर जो हैं ये दोनों ख़राब हो चुके हैं। अगर हम इसको दोबारा असम्बल करके लगा भी दें तो ये आवाज़ करना नहीं छोड़ेगा।
तो इसके अब दो ही हल हैं, या तो हम इस प्लेट को चेंज कर दें, ये रॉकर प्लेट बनी बनाई न्यू आती है, न्यू प्लेट को हम लगा दें तो उससे हमारी आवाज़ ख़त्म हो सकती है। अगर हमने वो नहीं करना, हमने जुगाड़ करना है, तो अगर आपके पास कोई पुरानी ऐसी रॉकर प्लेट पड़ी हुई है तो उस प्लेट को भी सेम इसी तरह खोल के अगर उसके अंदर से ये पिन या ये अच्छी कंडीशन में निकलते हैं तो वो आप इसके अंदर लगा सकते हैं। और ये लगाना इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अगर आपको कोई अच्छी पिन मिल जाए या अच्छी रॉकर मिल जाए तो वो आप इसके अंदर लगा के इसको दोबारा से काबिल इस्तेमाल बना सकते हैं। इसको लगाने का बहुत ही आसान सा तरीका है, जिस तरह से हमने इसको खोला है सेम उसी तरह से हम इसको वापस लगा देंगे। खाली अगर आपका ये रॉकर इस साइड पे आ जाए या इस साइड पे आ जाए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। देखना सिर्फ ये है कि यहाँ ये जो जगह है, यहाँ इस जगह पे टैपेट एडजस्टर होता है, इस एडजस्टर वाली साइड को हमने बाहर की तरफ रखना है, कुछ इस तरह से। यहाँ पे इसको इस तरह अंदर नहीं करना है, सिर्फ ये ध्यान रखना है ये अंदर की तरफ ना आए बल्कि ये बाहर की तरफ आए, इस तरह से। और दूसरा जो है उसको भी सेम इसी तरह से करना है। रॉकर वाली हमारी दोनों साइडें बाहर आ गई हैं और ये साइड जहाँ पे सिलाई लगती है ये साइड अंदर की तरफ आ गई है। कि यहाँ इसको आप देखें तो यहाँ इसका होल बड़ा है, जबकि इस साइड से इसका होल छोटा है। तो हमने पिन को इस तरह लगाना है कि ये पिन का ये जो कट आए, ये कट इस जगह पे अंदर फिक्स हो जाए यहाँ पे। अगर इसके अंदर आप देखते हैं कि आपकी ये साइड प्ले ज़्यादा आ रही है, ये आप देखें इसमें साइड प्ले आ रही है। अगर साइड प्ले ज़्यादा आ रही है तो आप ऐसा करें कि हैमर की मदद से यहाँ पे हल्की सी चोट लगा के इसको थोड़ा सा तंग कर लें। लेकिन इसको सिर्फ इतना तंग करना है कि ये रॉकर जो है इसके अंदर इजीली आ जाएं। और जब हम इसको फिक्स कर लेंगे, फिक्स करने के बाद इसको यहाँ पे इजीली वर्क करना चाहिए। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं कोई दूसरी प्लेट देख के उसको इसी तरह डिसअसेंबल करके उसके अंदर से देखूँगा। अगर कोई मुझे अच्छी कंडीशन में पिन्स मिल गए और ये रॉकर मिल गए तो मैं इसको आपको असेंबल करके और मुकम्मल तैयार करके दिखाऊँगा कि ये कैसे तैयार होता है। तो उम्मीद करता हूँ हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मज़ीद अच्छी वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों को चैनल पे ज़रूर इनवाइट करें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात मिल सकें।